तकनीक के इस युग में लगभग सभी क्षेत्रों में नई नई चालाकियां देखने को मिल रही हैं और चोरों के मामले भी इससे अलग नहीं है। इसी तरह एक अनोखी चालाकी चोरी करते हुए एक चोर पकड़ा गया। यह घटना गुरुवार सुबह राजधानी के जीबी बाजार इलाके में हुई। उस दिन एक युवक ने डॉक्टर का दिखावा करते हुए अपने गले में स्टेथोस्कोप लगाकर एक बाजार में दुकान में प्रवेश किया। दुकान मालिक से बातचीत करते हुए उसने कुछ धागे चोरी कर लिए। यह बात दुकान मालिक की नजर में बच गई। एक राहगीर ने यह सूचना दुकान मालिक को दी। इसके बाद दुकान मालिक युवक का पीछा करते हुए उसे मछली बाजार इलाके में पकड़ लिया। जब उसे तलाशी ली गई तो चोरी किए गए धागे उसके पास से बरामद हुए। इसके अलावा उसकी पैंट के जेब में कुछ गांजा भी मिला। जब बाजार के व्यवसायी ने युवक से पूछा तो उसने बताया कि वह किसी स्थानीय घर पर किराए पर रहता है और अपने माता पिता के साथ निर्माण कार्य में मजदूरी करता है। उसने कहा था कि स्टेथोस्कोप उसे मिला था, इसलिए उसने गले में लटका रखा था। वहीं उस दुकान के मालिक का कहना है कि देखकर लगता है कि युवक नशे का आदी है और वह बिल्कुल भी डॉक्टर नहीं है। ওই তো আমি তো এইখানে বই রয়েছি তো এই ওইদিকে 4-5টা সুতা নিয়ে 10টা দামের সুতা 4-5টা নিয়ে গেছে। তো আমি দেখছি না, তো আমার এক কাস্টমারে কইতেছে গাড়ি তোমার তো সুতা লয়ে যেতেছে। তারপরে আমি ওর পিছনে পিছনে গেলাম, তারপরে ওই যে মাছ বাজারের ওইদিকে তারে দুইটা আনার পরে দেখা গেল তার কাছে এই ডাক্তার যে পড়ে রাখে, এটার নাম কি টেটোস্কোপ তার গলাতে লাগানো। হ্যাঁ, তবে আমার মনে হয় ট্যাবলেট খায় এরকমই তার দেখে মনে হইতেছে। এই ছেলেটা কি ডাক্তার? না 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 না, তাহলে উনি যে মানে গলার মধ্যে টেলিস্কোপ লাগায় ঘুরতেছে, সে বললো সে নাকি রাস্তা পেয়েছে, কিন্তু এখন যা দেখা গেল যে আমার দোকান থেকে যেহেতু চুরি করেছে সুতাগুলো, তার মানে ওইটাও হয়তো কোনো গান থেকে চুরি করে। राज्य में तेजी से नशे का साम्राज्य फैल रहा है। युवा वर्ग इस नशे की गिरफ्त में आ रहा। नशा खरीदने के लिए अब नशेड़ी युवा चोरी जैसे कृत्य करने लगे हैं। केवल शहर ही नहीं, ग्रामीण क्षेत्रों में भी अब चोरी की घटनाएं आम हो गई हैं। यह घटना इसका जीवंत उदाहरण है। ब्यूरो रिपोर्ट, फैक्ट फाइंडर।